हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सोनी BDV E3100 5.1 ब्लूरे होम थिएटर का डॉल्बी ऑडियो टेस्ट। देखिए दोस्तों, ये हमने टीवी पर अमेज़न प्राइम ओपन कर रखा है। इस पर हमने टाइगर 3 चला रखी है एंड सिस्टम को डॉल्बी ऑडियो के साथ कनेक्ट कर रखा है, मतलब HDMI ARC के साथ कनेक्ट कर रखा है। वैसे हमने इसका डिटेल वीडियो दे दिया है हमारे मेन चैनल पे। हमारे मेन चैनल का नाम है एपीटेक, जाकर देख सकते हैं। दोस्तों हमने 2 फ्रंट राइट लेफ्ट के स्पीकर सामने रखे हैं, सेंटर स्पीकर सामने रखा है, सबवूफर देखिए नीचे रखा है एंड रियर स्पीकर जो राइट लेफ्ट के हैं वो हमने बैक साइड पे रखे हैं। अब आपको साउंड टेस्ट कराते हैं। प्लीज़ अपने हेडफ़ोन्स का यूज़ करिए।